हेलो फ्रेंड्स, आज मैं ट्रीटमेंट करने वाला हूँ। नेक पेन है ये बंदे को, थोड़ा सा हेडेक होता है, तो मैं आज नेक और थोरेसिक स्पाइन मैनिपुलेट करने वाला हूँ। तो देख लो। थैंक यू। चलो आ जाओ, सीधे सोना है। ओके, जितना हो सकता है उतना बॉडी को रिलैक्स छोड़ना है, बॉडी को पकड़ना नहीं है। रिलैक्स छोड़ो। गुड, बहुत अच्छा छोड़ा आपने। हो गया ऑलरेडी। वन मोर, और एक बचा है। लॉक, ओपन, ढीला, हवा छोड़ दो। हो गया। ओके, उल्टा पेट के बल सोना है। एक करवट लेके उल्टा पेट के बल सो जाओ। हाथों को नीचे डाल दो, ऐसे पूरा नीचे पेट के नजदीक रखो। ऊपर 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 पेट पे, हाँ बढ़िया। गर्दन उसमें डाल दो। राइट में है थोड़ा सा, बढ़िया। अभी मैं जब बोलूंगा तब ब्रीथ आउट करना है, ठीक है। अंदर सांस भरना है और छोड़ना है। सांस भरो, पहले छोड़ो, भरो, छोड़ो, बढ़िया। ये मैंने पहले ही ढूंढ लिया था इसलिए उसको छोड़ दिया। ओके चलो, हवा भरो, छोड़ दो, तोंड खोलो, मुंह खोलो, छोड़ो, नहीं हुआ, ढीला छोड़ देना, फिर से भरो, छोड़ दो। ओके, रिलैक्स, छोड़ दो। जो मैंने पहले देखा था उसको एक बार कर लेते हैं, फिर बाद में उसको खोल देंगे। ये वाला जो T2 है, इसको पकड़ के ढीला, हवा छोड़ो, मुंह से भरो, छोड़ो, कोई दिक्कत नहीं। एक करवट लेके उठ के बैठो, पूरा उठ के बैठो। पैर उधर रहने दो, ऊपर रहने दो, थोड़ा सा ऊपर आ जा, बहुत आया, नीचे थोड़ा सा और, बस। दोनों हाथों को ऐसे गर्दन के पीछे पकड़ो, थोड़ा सा ऊपर पकड़ना। ओके, ढीला छोड़ो, मैं पीछे खींचने वाला हूँ, छोड़ दो। अभी दोनों घुटनों को ऊपर उठा लो। ओके, सांस को अंदर भरना है, छोड़ना है, भरो, छोड़ दो। ओके बढ़िया। पैर को सीधा रखो। ओके, हाथ छोड़ो, पैर उधर छोड़ के बैठो। अभी ये वाला जो टेक्निक है मैं वो आपको घर पे बताने वाला हूँ। आप पेन कैसे कम करना है। देखो, यूजुअली जिनको सर्वाइकोजेनिक हेडेक होता है तो यहाँ से यहाँ तक पेन बहुत ज़्यादा होता है, यहाँ के पूरे ऐसे मसल पकड़ लेते हैं, इसकी वजह से हेडेक होने लगता है। तो इसको ट्रीट कैसे करना है घर पे। देखो, ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना है, लाइट प्रेशर लगाना है। ऐसे लगा के यहाँ पे होल्ड करना है 3 सेकेंड के लिए। 1 2 3, वापिस 1 2 3, वापिस 1 2 3, वापिस 1 2 3, और एक बार रिपीट वापस वहाँ से 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3। ठीक है, ऐसे 1 2 3 काउंट करना है, छोड़ना से। आप 2-3 टाइम कर सकते हो वो जगह पे, ये जगह का पेन रिलीफ हो जाएगा। और जितना हो सकता है उतना डाइट को मेंटेन रखो, एसिडिटी होने मत देना, वाटर इंटेक बहुत ज़्यादा रखना, जितना हो सकता है उतना पानी ज़्यादा पीना है। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू।